नमस्ते नेचर दोस्तों, मैं बलवंत कुमार आयुर्वेद वेलनेस कोच फिर आपके सामने में। तो दोस्तों बात करते हैं लीवर। लीवर हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है दोस्तों, जो 500 से अधिक प्रकार के कार्य करता है। ये एक हमारे पूरे सभी ऑर्गन्स को इफेक्ट डालता है, पूरे सभी ऑर्गन्स को डिटॉक्सिफाई करता है, खून को प्योर करता है, हमारी जो अम्लता है एसिडिटी उसको कंट्रोल करता है, और हमारे जो सभी ऑर्गन्स के अंदर जो नसें जा रही है उसमें एक अच्छा खून अगर प्रवाहित होगा तो हमारे शरीर में चकत्ते बढ़ने, फुंसियाँ होनी, ये सभी समस्या से हम बच सकते हैं। तो आप अपने लीवर को मजबूत रखने के लिए डॉक्टर नेचर के लीवर टॉनिक यकृत को अपनाइए और अपने जीवन को स्वस्थ बना सकते हैं। दोस्तों, मैं डेली अपने स्वास्थ्य को बेटर बनाने के लिए, शानदार बनाने के लिए डेली प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ। जैसे ये हमारा है येलो डेली डिटॉक्स जूस, दिख नहीं रहा है, इसमें 15 से प्रकार की जड़ी बूटियाँ जो हमारे पूरे शरीर को, सभी ऑर्गन्स के को डिटॉक्स करती हैं और सभी ऑर्गन्स को डिटॉक्स करके हेल्दी बनाने का काम करती है। दूसरी बात दोस्तों, ये है हमारा निम्बादी चूर्ण। जैसे चर्म रोग हैं, रक्त में कुछ दूषित तत्व आ जाते हैं, चेहरे पर फुंसियाँ है, ऐसी समस्याओं का ये छुटकारा दिलाता है। तो आप अपने स्वास्थ्य को स्वस्थ रखें और डॉक्टर नेचर को अपनाइए दोस्तों। मैं पूरी ईमानदारी के साथ आपके साथ हूँ। कोई भी जानकारी लेनी हो तो तुरंत कॉल करें 8000424824 पे। नमस्ते नेचर, धन्यवाद।